आज हमारे पास DJI का RSC2 गिम्बल रिपेयरिंग के लिए आया था, जिसमें प्रॉब्लम था कि गिम्बल ऑटोमेटिकली मूव करता था। गिम्बल को आपने कोई कंट्रोल नहीं दिया है, तब भी गिम्बल ऑटोमेटिकली मूव करता था। और गिम्बल में दूसरी प्रॉब्लम ये थी कि जो इसके बैक साइड के कवर है, रोल मोटर और पिच मोटर के, वो ऑटोमेटिकली काम करते टाइम निकल जाते थे। तो चलो अभी इसे रिपेयर करते हैं, रिपेयर करके रेडी करते हैं। गिम्बल को हमने रिपेयर करके रेडी किया है। चलो अभी गिम्बल का कैलिब्रेशन करते हैं। कैलिब्रेशन करके गिम्बल की कंडीशन देखते हैं। कैलिब्रेशन कंप्लीट हो चुका है। अब आप देख सकते हो गिम्बल अभी ऑटोमेटिकली मूव नहीं कर रहा है, प्रॉपर कंट्रोल्स ले रहा है जॉयस्टिक के। और गिम्बल की जो रोल मोटर और पिच मोटर की पीछे की बैक कवर था, उसको भी हमने फिक्स कर दिया है। अभी वो भी कस्टमर को प्रॉब्लम नहीं देगा। अगर आपको भी गिम्बल रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप हमारे पास कांटेक्ट कर सकते हैं, ड्रोन रिपेयर सर्विस पुणे।